subscribe now and press the bell icon never miss an update नमस्कार दर्शक मित्रों मैं हूँ मोटिवेशनल स्पीकर पुनीत जानी आप सबका हार्दिक अभिवादन करता हूँ मेरे ये शो मोटिवेशनल मंडे में आज के एपिसोड में हम जानेंगे वो वध भारत का कलंक एवं गाय का माहात्म्य गौ के लिए क्या करें शास्त्र में रक्षा का उपाय बताया है गौ का महात्म्य बताया है एवं शास्त्र में प्राचीन काल की गौ संपत्ति बताई है आज हम इस ये तीनों के बारे में जानेंगे तो नमो ब्रह्मणीय देवाय गौ ब्राह्मण हिताय च जगदीताय कृष्णाय गोविंदाय नमो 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 गोभ्य श्रीमतीभ्य सौरभ्यमो नमो सु पवित्राभ्यो नमो नमो शास्त्रों में गौ का महात्म्य बताते हुए कहा है गौ पालन और गौ संवर्धन का प्रश्न भारतवर्ष के लिए नया नहीं है यह भारतवर्ष का सनातन धर्म है हमारी आर्य संस्कृति के अनुसार अर्थ धर्म काम और मोक्ष इन चारों पुरुषार्थों के साधन का मूल हमारी सर्व देवमयी यह गौ माता है हमारे अपौरुषेय वेदों ने गौ की बड़ी महिमा गाई है और उसे अगन्य बतलाया है वैदिक वांग्मय सवा सौ से अधिक बार अगन्य पद का प्रयोग हुआ है अथर्ववेद में पूरा गौ सूक्त है उपनिषदों में गौ महिमा है महाभारत के अध्याय के अध्याय गौ महिमा के संबंध में है रामायण इतिहास पुराण और स्मृतियों में गौ का गौ महात्म्य भरा हुआ है गौ के रोम रोम में देवताओं का निवास माना गया है उसे सुर भी काम देनु, अर्चिया, विश्व की आयु रुद्रों की माता वशुओं की पुत्री कहा गया है और सर्व देव पूज्या माना गया है गौ पूजा गौ भक्ति गौ मंत्र आदि से महान लाभ बतलाए गए हैं। वह यहाँ सर्व प्रकार से अभ्युदय करती है और परलोक में वैतरणी से तारती है वृक्षोत्सव का महान महात्म्य है गौचर भूमि छोड़ना बड़ा भारी पुण्य माना गया है गौ का यह आध्यात्मिक तथा धार्मिक महत्व चाहे आज किसी की समझ में न आए और आध्यात्मिक जगत का यह रहस्य भौतिक साधनों से समझ में आ भी नहीं सकता श्रद्धालु पुरुष शास्त्र प्रमाण से तथा अंतरदशी अंतर्दर्शी महात्मा रितंबरा प्रज्ञा के द्वारा अनुभव से ही इसे जान सकता है गौसेवा भारतीय संस्कृति है और धार्मिक कर्तव्य है सेवा और गौ वंश की उत्पत्ति भारतीय संस्कृति के अभिन्न अंग है हिंदू बौद्ध जैन सिख सभी धर्मावलंबियों के लिए रक्षा धार्मिक दृष्टि से मुख्य कर्तव्य है अतएव रक्षा का आध्यात्मिक तथा धार्मिक दृष्टिकोण भी बड़े महत्व का है तथा कदापि उपेक्षणीय नहीं है इसका सांस्कृतिक महत्व तो सर्वविदित ही है भारतवर्ष में अत्यंत प्राचीन काल से बड़े बड़े महापुरुषों द्वारा सेवन और गौ पालन होता चला आता है रघुवंशी महाराजा दिलीप नंदिनी गौ के लिए अपने प्राण देने को प्रस्तुत हो गए थे राजा नृग ने असंख्य गाय दान की थी भगवान श्री राम का अवतार ही गौ ब्राह्मण हितार्थ हुआ था उन्होंने दस सहस्त्र करोड़ एक खड़ब विद्वानों को विधि पूर्वक दान की थी गवाम कोट्य, भगवान श्री कृष्ण का समस्त बाल्य जीवन गौ सेवा में बीता उन्होंने स्वयं वनों में घूम घूम कर गौ वत्सों को चराया इसी से उनका नाम गोपाल पड़ा कामधेनु ने अपने दूध से तथा देवराज इंद्र ने एरावत की सोंड के द्वारा लाए हुए के जल से भगवान श्री कृष्ण का अभिषेक करके उनको गोविंद नाम से संबोधित किया था द्वारका में वे पहले पहल ब्याई हुई दुधार बछड़ो वाली सीधी शांत वस्त्र अलंकारों से समलंकृत तेरह हजार चौरासी गायों का प्रतिदिन दान करते थे अब जानते हैं प्राचीन काल की गौ संपत्ति तो शास्त्र में गौ संपत्ति प्राचीन काल की बताई है कि युधिष्ठिर के यहाँ के दस हजार वर्ग थे जिनमें प्रत्येक में आठ आठ लाख गाय थी लाख लाख दो दो लाख तो गायों के तो और भी बहुत से वर्ग थे तस्या अष्ट गवाम वर्गा सतम शतम अपरे सत, पढ़े इस गौ विभाग की सारी व्यवस्था का भार सहदेव पर था वे गौ विज्ञान के महान पंडित थे नंद उपनंद आदि के पास असंख्य गौवे थी और वे उनका भली भांति रक्षण पालन और संवर्धन करते थे अभी पिछले बौद्ध काल में भारत में कितनी बड़ी संख्या में गौ पालन होता था इसके लिए यहाँ एक ही प्रमाण पर्याप्त होगा धनंजय सेठ ने अपनी कन्या के विवाह में कुछ गायें देने की इच्छा से अपने सेवकों से कहा जाओ छोटा गोकुल खोल दो और एक-एक कोस के अंतर पर नगारा लिए खड़े रहो 140 हाथ की चौड़ी जगह बीच में छोड़कर दोनों और आदमी खड़े कर दो, दो। जिसमें गायें फैल न सके जब सब लोग ठीक खड़े हो जाए तब नगारा बजा देना सेवकों ने ऐसा ही किया जब गाय एक कोस पहुंची तब नगारा बजा फिर दो कोस पहुंचने पर बजा अंत में तीन कोस पहुंचने पर फिर बजा तीन कोस की लंबाई और 140 हाथ की चौड़ाई के मैदान में इतनी गायें भर गई कि वे एक दूसरे के शरीर को रगड़ती हुई चली तब धनंजय ने कहा बस अब दरवाजा बंद कर दो सेवकों ने दरवाजा बंद किया परंतु बंद करते करते भी साठ हजार गाय साठ हजार बेल और साठ हजार बछड़े तो निकल ही गए अब अनुमान कीजिए इस छोटे गोकुल में कितनी गाय रही होंगी यो का यह गोकुलों में लाखों करोड़ों की संख्या में था गौतम नामक बड़े गायों के व्यापारी होते थे जिनके पास लाखों की संख्या में गौं के दल के दल होते थे यह थी हमारी गौ संपत्ति और यह था हमारा पालन गाय को अब भी गाँवों के लोग धन कहते हैं बड़े ही दुख की बात है कि उसी गौ पालकों के देश का राजा इतना पतन हो गया कि देश का आज इतना पतन हो गया कि उनके अपने ही राज्य में गाय निर्बाध काटी जाती है और गौ रक्त से भारत की पवित्र भूमि लाल हो रही है तो ये था गाय का महात्म्य हमारी प्राचीन काल की गौ संपत्ति और कैसे गौ रक्षा करे ये सब आज हमने इस एपिसोड में जाना मेरा ये पुडियो ये मेरा ये वीडियो पूरा देखिए लाइक करिए कमेंट करिए जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करिए और मेरी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जय द्वारकाधीश महादेव हर मित्रों